दोस्तों इसे कहते हैं सचमुच में खजाना मिलना। दरअसल दोस्तों आज ये लड़का अपने घर की दीवारों में पाइपलाइन कनेक्शन कर रहा होता है, लेकिन तभी इस दीवार के अंदर कुछ अजीब सा दिखाई देने लगता है। फिर जब ये लड़का इस दीवार को खोदने लगता है तो इस दीवार के अंदर से बहुत सारे सोने के सिक्के निकलने लग जाते हैं। साथ ही दोस्तों इस दीवार के अंदर एक इलेक्ट्रॉनिक तिजोरी भी रखी हुई होती है। फिर ये लड़का इस तिजोरी को खोलने के लिए अपनी पूरी कोशिश करने लग जाता है। मगर दोस्तों आखिर इस तिजोरी में क्या ही खजाना छुपा होगा। तो चलिए दोस्तों आपको भी दिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले राजा राम का नाम लेकर वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। जो भी बंदा ऐसा करेगा उसे 24 घंटे के अंदर एक अच्छी खबर मिलेगी। और अगर यकीन ना हो तो ट्राई करके भी देख लेना। फिर दोस्तों लास्ट में इस तिजोरी के अंदर से एक ओल्ड मॉडल आईफोन और कुछ पैसे और भी कुछ सामान होते हैं।